हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मेरे चैनल में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज लेकर के आ गई हूँ चैलेंजिंग वीडियो। तो कौन सा चैलेंज करूँगी, स्नीजिंग चैलेंज। एक दिन और की थी लेकिन उसमें जो है मुझे छींके नहीं आई थी, तो आज देखती हूँ कि आती है कि नहीं आती है। तो प्लीज़ आप लोग जो है वीडियो को फुल एंजॉय कीजिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो मैं लेकर के आ गई हूँ स्नीजिंग चैलेंजिंग वीडियो। तो आज मैं किससे चैलेंज करने जा रही हूँ, इससे। ये देखिए, तो देखती हूँ आज हो पाता है कि नहीं हो पाता है। और बहुत सारे ना इसके रिक्वेस्ट आ रहे थे, इसलिए मैं फिर से कर रही हूँ। और अभी जो है नोज पुलिंग का भी आ रहा है रिक्वेस्ट, तो उसे भी किसी दिन करूँगी। तो चलिए हम अभी जो है आज इसको कर लेते हैं, फिर उसको देखती हूँ किसी दिन। आंसू आ गए। आंसू आ गए पर छींक नहीं आई। आएगी आएगी। ये देखिए, आ गई। आज रिक्वेस्ट पूरा होगा आपका। चलो अभी एक आई है। दूसरी भी आ गई। बहुत ही मज़ेदार होने वाली है वीडियो। अभी तो इस तरफ की कर रही हूँ, तो अभी दो आई हैं, इस तरफ की भी करूँगी। अब इस तरफ का करते हैं। इस चैलेंज में तो बड़ी मेहनत है भाई, मानना पड़ेगा।
एक्चुअली में ना मुझे ये चैलेंज नहीं पूरा करना था, लेकिन रिक्वेस्ट बहुत सारे आ रहे हैं इसलिए मैं कर रही हूँ। मुझे इस तरह के चैलेंज पसंद नहीं होते हैं, लेकिन बहुत सारे आ रहे हैं इसलिए कर रही हूँ। तो चलिए अभी इस तरफ की हूँ तो 3-4 छिक आ चुकी हैं। अभी इस तरफ की देखती हूँ। अरे भाई ये तो बहुत तगड़ा चैलेंज है। आप कमेंट ना करना इस चैलेंज के लिए, मैं नहीं करूँगी भैया, ये मुझे पसंद नहीं है। आज भले ही कर रही हूँ, अब इसका अगला पार्ट नहीं बनाऊंगी, ये सेकंड पार्ट है। ज़्यादा लंबा नहीं करने वाली मैं इस चैलेंज को। अब लगता है नहीं आएगी, जितनी आनी थी आ चुकी हैं। तो चलिए आज के चैलेंज को जो है यहीं पे स्टॉप करते हैं। ठीक है, तब तक के लिए बाय।